नमस्कार, प्रणाम। उम्मीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है। तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा टॉपिक पर जाने से पहले कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बतावें। तो जी हाँ दोस्त, आज मैं बात करूंगा पुरानी से पुरानी कैसी भी खांसी को ठीक करने का बहुत ही बेहतरीन उपाय। तो मैं वीडियो में देर ना करते हुए चलता हूँ टॉपिक पे। खांसी चाहे कैसी भी हो, सूखी खांसी में चाहे वो कफ वाली हो, सूखी खांसी कफ वाली खांसी में तुरंत ही फायदा नज़र आ जाएगा। 3 दिन में कैसी भी खांसी हो आपको तुरंत ही फायदा आ जाएगा, तुरंत ही फायदा मिल जाएगा और पुरानी से पुरानी खांसी जड़ से ठीक करेगा आप अगर यह प्रोडक्ट अपना लेते हैं तो। एक तो यह वीडियो में मैं ऐसा प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा कि अगर आपको बहुत दिनों से खांसी की समस्या आ रही है, हो रही है, तो आपको बिल्कुल ही जड़ से यह समस्या ख़त्म हो जाएगा। वैसा प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा जो आपको जड़ से यह सूखी खांसी हो या आपको बार बार खांसी आता हो या खांसी आता है तो रुकने का नाम ही नहीं लेता है, तो एक ऐसा प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा कि आपको जड़ से बिल्कुल ही ठीक कर देगा। और जिनको लगातार खांसी आती है और जब कभी आपको रात में खांसी आ जाती है तो रुकने का नाम ही नहीं लेता है और खांसी से परेशान हो जाते हैं, और जब आपको बार बार खांसी आती है तो सीने में जलन होने लगती है और आपको मतलब बहुत ही बेचैन कर देता है शरीर को, मन बेचैनी हो जाता है। तो ये सब समस्याएं को दूर करने के लिए आज मैं बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगा। या फिर कभी-कभी आपको दिन में भी खांसी आ जाती है जो वह रुकने का नाम ही नहीं लेता है, और जब बार-बार दिन में भी खांसी आ जाती है तो सीने में जलन होने लगती है, मन बेचैनी हो जाता है। और इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि वह कैसा प्रोडक्ट है जो आपको सूखी खांसी को जड़ से ठीक करेगा। और खांसी की समस्या आम तौर पर जो है बहुत ही ज़्यादातर प्रचलित हो चुका है, क्योंकि हम लोग जो है खान पान से, जो हम लोग खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, हवा लेते हैं, ये सब सारा जो है हम लोगों को सही रूप से सही चीज़ नहीं मिल पाता है, इसलिए आम बात हो गया है खांसी सर्दी जुकाम का। तो किसी किसी को जो है बार बार खांसी आने लगता है और खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेता है, खांसी से बहुत ज़्यादा परेशानी आ जाती है, या फिर बहुत लंबे समय तक जो खांसी होते रहता है, या फिर बहुत लंबे समय से जो खांसी होते रहता है वह खांसी जो है दूसरा बीमारी का रूप ले लेता है। तो मैं इन सभी समस्याओं को कैसे दूर किया जाएगा आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। कि बहुत ही आजकल यह परेशानी को देखना पड़ता है, झेलना पड़ता है। आम तौर पर जो है आप देखते होंगे कि ज़्यादा उम्र के लोग को भी बहुत लंबे समय से खांसी होते रहता है, और बच्चे में भी बहुत ज़्यादा, और रुक रुक के कभी-कभी मतलब बराबर खांसी जो है होते रहता है। तो इन सभी समस्याओं को आज मैं दूर करूँगा। एक ऐसा बेहतरीन प्रोडक्ट को लेकर आए हैं हमारे कीबा इंडस्ट्रीज, जो आज बहुत ही मार्केट में प्रचलित है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है दोस्तों कि बार-बार जो खांसी आती है वह खांसी रुकने का नाम ही नहीं लेता है, और खांसी जो है
जब हम कुछ खाते पीते हैं तो थोड़ा सा राहत मिलता है, और कभी-कभी खाने वक्त भी बहुत ज़्यादा खांसी आ जाती है, और कभी-कभी पानी पीने वक्त भी बहुत ज़्यादा खांसी आ जाती है। तो ये भी एक सिम्पटम होता है, बहुत ही मतलब खतरनाक। जो इन सभी समस्याओं को आज मैं कैसे दूर किया जाएगा, किस प्रोडक्ट से दूर किया जाएगा, आज मैं बताऊंगा। और कभी-कभी ऐसा भी होता है दोस्तों कि काफ़ी लंबे टाइम से किसी-किसी को खांसी होती है, और वह खांसी जो है लंबे टाइम तक भी चलता है, और जब वह खांसी ठीक नहीं होता है तो हम लोग, या और कोई भी किसी को अगर ऐसा सिम्पटम होता है, तो मन में कुछ न कुछ दूसरा सोच आ जाता है, दूसरा भाव पैदा हो जाता है, और सोचने लगते हैं कि हमें क्या हो गया है। तो ये सब समस्याएं जब आपके फेफड़े में बलगम जम जाती है, कफ जम जाती है, तो वह जो है कफ जल्दी बाहर नहीं निकल पाती है, क्योंकि जो कफ फेफड़े में जमा हुआ रहता है वो कफ जो है कैसे जल्दी बाहर निकलेगी, क्योंकि जब तक वह कफ फेफड़े में पिघलेगा नहीं तो वह कफ बाहर नहीं निकलेगा। तो वह कफ को पिघलाने के लिए आज मैं बताऊंगा कि वैसा कौन सा प्रोडक्ट है। तो फेफड़े में जमा हुआ कफ, जो कफ जम जाता है, उसको कैसे पिघलाकर बाहर निकालते हैं, हमारे कीवा इंडस्ट्रीज का बेहतरीन प्रोडक्ट है। वह प्रोडक्ट आसानी से फेफड़े में जमा हुआ कफ को पिघलाकर बाहर निकालते हैं और आपको खांसी में राहत दिलाता है। और कभी-कभी ऐसा भी होता है दोस्तों कि लंबे समय से खांसी आते रहता है और कभी ठीक होने का नाम ही नहीं लेता है, क्योंकि जो लंबे समय से खांसी आ रही है, होते आ रही है, वह खांसी कैसे रुकेगी, क्योंकि वह बहुत ही लंबे समय से खांसी आती है, तो तुरंत कैसे ठीक होगी। तो ये सब पर बहुत ही आसानी से काम करता है कीवा इंडस्ट्रीज का प्रोडक्ट। तो मैं बताऊंगा आज मेरे दोस्त कि जो लंबे समय से खांसी होते आ रही है किन्हीं को, तो उनके बारे में आज बताऊंगा। और वह लंबे समय से जो खांसी होते आ रही है उस खांसी को, और लंबे समय से जो जिनको खांसी होते आ रही है उनको कैसे ठीक होगा, कौन सा प्रोडक्ट, वह कौन सा कीवा का प्रोडक्ट है। जी हाँ, वह कीवा का कासाहार सिरप है, जो लंबे समय से खांसी होते आ रहा है, या फिर आपके फेफड़े में कफ जमा हुआ है, खांसी से परेशान हैं, बार बार खांसी आता है, लंबे समय से खांसी होते आ रहा है, तो वह खांसी को तुरंत ठीक करेगा हमारे कीवा इंडस्ट्रीज के प्रोडक्ट कासाहार सिरप। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, कीवा इंडस्ट्रीज का कासाहार सिरप, जो आपके फेफड़े में जमा हुआ कफ है वो कफ को पिघलाकर बाहर निकालेगी और खांसी में तुरंत राहत दिलाएगा। तो बहुत ही बेहतरीन यह प्रोडक्ट है, जो आपको सूखी खांसी को ठीक करेगा, या फिर कभी कभी खांसी होता है उनको ठीक करेगा, या फिर आपको लंबे समय से खांसी होते आ रहा है तो उनको ठीक करेगा। यह कीवा इंडस्ट्रीज का कासाहार सिरप, अगर किसी को लंबे समय से खांसी आते आ रहा है, होते आ रहा है, तो आप यह कासाहार सिरप जो है सुबह 2 ढक्कन ले सकते हैं खाना खाने से पहले, और दोपहर में आप नाश्ते या खाना खाने से पहले आधा घंटा पहले 2 ढक्कन ले सकते हैं, और रात में खाना खाने से आधा घंटा पहले आप 2 ढक्कन ले सकते हैं।
जिनको बहुत ज़्यादा दिनों से खांसी होते आ रही है उनके लिए, और किसी को खांसी से सीने में जलन होता है और किसी को खांसी से मन बेचैनी हो जाता है, तो आप यह प्रोडक्ट आराम से यूज कीजिए। सुबह 2 ढक्कन खाना खाने से पहले, दोपहर खाना खाने से पहले 2 ढक्कन, और शाम में खाना खाने से पहले 2 ढक्कन। और अगर आप इस तरह से यूज करते हैं कीवा इंडस्ट्रीज का यह प्रोडक्ट कासाहार सिरप, तो आपको बहुत ही जल्द बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा, और किसी भी तरह का खांसी हो वह खांसी में राहत मिलेगी। और किसी को कभी कभी सर्दी जुकाम खांसी हो जाती है, कभी कभी खांसी होती है या सर्दी होती है या नाक से पानी चलती है, तो आप उसके लिए जो है कीवा इंडस्ट्रीज का वह बेहतरीन प्रोडक्ट आप ले सकते हैं जो कीवा के ड्रॉप में आता है। वह है कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप। जी हाँ, कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप बहुत ही बेहतरीन ढंग से काम करता है। आपको अगर कभी कभी खांसी होता है, कभी कभी सर्दी होता है या नाक से पानी चलता है, आँख से पानी चलता है, तो आप कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप लीजिए, और आपको 3 से 4 दिन में 3 दिनों में बहुत जल्द राहत देगी यह एंटी पोल्यूशन ड्रॉप। आप इसको कैसे यूज कर सकते हैं? सुबह खाली पेट इनको 10 बूंद लीजिए, और शाम में खाना खाने से पहले 10 बूंद लीजिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी सर्दी जुकाम है तो आप इसको जो है सुबह खाली पेट 10 बूंद लीजिए। उसके बाद खाना खाने के बाद खाना खाने के बाद आधा घंटा बाद 15 बूंद लीजिए। उसके बाद फिर दोपहर में आप खाना खाते हैं, उसके बाद खाना खाने के बाद 15 बूंद लीजिए, और रात में खाना खाने से आधा घंटा पहले 10 बूंद लीजिए, और सोने वक्त 10 बूंद ले लीजिए। आपको 1 से 2 दिनों में जो है खांसी सर्दी जुकाम में राहत देगी। यह कीवा इंडस्ट्रीज का बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है जो एंटी पोल्यूशन ड्रॉप है। आपको बहुत ही जल्द राहत मिलेगी। और किसी को बार बार खांसी सर्दी जुकाम आता है, यानी कि 2 दिन 4 दिन 10 दिन 5 दिन या महीने में आ ही जाता है खांसी सर्दी, तो मैं इसके लिए भी एक नुस्खा बताऊंगा मेरे दोस्त। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है, बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट है कीवा इंडस्ट्रीज का। उनके लिए है जिनको बार बार खांसी सर्दी जुकाम आता है, और महीने में लगभग उनको खांसी सर्दी जुकाम आ ही जाता है, तो उनके लिए मैं आज बताऊंगा कि कौन सा वह प्रोडक्ट लेंगे जो यह बार बार जो खांसी सर्दी जुकाम आता है उससे निजात पा लेंगे, उससे आराम पा लेंगे। तो उसके लिए जो है दोस्त, जब इस तरह का सिम्टम होता है, आपको इस तरह का परेशानियां होती है, तो आप कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप तो लेंगे ही, और उनके साथ जो है 5 तुलसी लेंगे। जी हाँ, 5 तुलसी कीवा के ही हैं। कीवा के 5 तुलसी और कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप। आप यह दोनों को यूज कैसे कीजिएगा? 1 गिलास सुसुम पानी ले लीजिए, और वह पानी जो है ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वह गिलास में पानी नहीं रखना है। उस पानी को बढ़िया जैसा एक लोटा ले लीजिए, उस लोटे में वह पानी दे दीजिए, और उस पानी में 10 बूंद कीवा के एंटी पोल्यूशन ड्रॉप ले लीजिए, और कीवा के 5 तुलसी जो है
10 बूंद उसमें डाल दीजिए। दोनों को अच्छी तरह से मिला दें। पानी में मिलाकर खाना खाने से पहले यानी खाली पेट उसको पी लेना है। उसके बाद दोपहर में जो है खाना खाने से पहले उसी तरह 1 गिलास शुष्क गर्म पानी ले लीजिए और वह पानी में 15 बूंद एंटी पॉल्यूशन और 15 बूंद पंच तुलसी ले लीजिए। दोनों को उसी तरह मिला दीजिए और खाना खाने से आधा घंटा पहले ले लीजिए। उसके बाद रात में जो है उसी तरह खाना खाने से आधा घंटा पहले 1 गिलास शुष्क गर्म पानी ले लीजिए। उसमें 15 बूंद एंटी पॉल्यूशन ड्रॉप और 15 बूंद पंच तुलसी दोनों को अच्छी तरह से मिला लें और वह पानी के साथ पी लें। आपको बार बार जो खांसी सर्दी जुकाम आती है आपको 3 दिनों में राहत मिल जाएगी।